أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها الشفاعة ولا هم ينصرون وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَبَلَّغَنَا رَسُولُ النَّبِيِّ الْكَرِيمُ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَعَلَى آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا سَيِّدِي يَا حَبِيبَ اللَّهِ عزت و احترام کے لائق نوازی بھائیوں دوستو عزیزو اللہ رب العزت کا اللہ تعالیٰ توفیق سے درس قرآن کی برکت گلیوں میں ہم سب حاضر ہیں. دعا ہے کہ خالق کے کائنات یہ برکت والی گلیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے. الحمدللہ آج 15 رکوع کا آغاز جو ہے وہ ہو رہا ہے. کل تک 14 رکوع جو ہے ہمارے ترتیب ہوا درس قرآن کے مکمل ہوئے, اور آج کے درس قرآن میں ماشاء اللہ محترم جناب برادرم آزر فرطانی صاحب اور کیانی صاحب بھی تشریف لائے. اللہ تعالیٰ ڈھیر برکت عطا فرمائے اور فرطانی صاحب کو صحت کاملہ عطا فرمائے. پندرہویں رکوع کی پہلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے پھر سے بنی اسرائیل پر ہونے والی نعمتوں کا ذکر کیا, اور ان نعمتوں کی شکر گزاری کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم ارشاد فرمایا. یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل. بنی اسرائیل کے لفظ کے بارے میں نے پہلے ایک درس میں آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیا تھا کہ بنی اسرائیل جو ہے یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے, عربی زبان کا نہیں ہے. عبرانی زبان کا لفظ ہے اور یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کی جتنی بھی آل ہیں وہ بنی اسرائیل کہلاتی ہیں, اور اس کا جو اردو میں یا عربی میں اس کا ترجمہ ہے وہ ہے عبداللہ, یعنی اللہ کا بندہ. وہ فرمایا اے اللہ کے بندو اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, میری ان نعمتوں کو یاد کرو جو نعمتیں میں نے تم پر کی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بار بار قرآن مجید میں حکم موجود ہے, نہ صرف بنی اسرائیل کے لیے بلکہ امت مسلمہ کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ وہ اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری کرے. اور اللہ کا وعدہ ہے کہ لا شکرتم لأزیدنکم, تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو, میں رب تمہارے لیے نعمتوں میں اور اضافہ کر دوں گا. آج جو ہمارے معاشرے میں یہ ہم ہمی کی کیفیت ہے اور جھینا جھگڑی کی کیفیت ہے اور پڑھ لو کا ماحول ہے, ایک نفسا نفسی کی کیفیت ہے, اور انسانیت کے ایک بابرکت اور انسانیت کے ایک بارونق لقب کے اوپر جو حیوانیت کا پردہ آتا جا رہا ہے, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے اندر ناشکری کا مادہ جو ہے وہ زیادہ ہے. ہمارے پاس جو ہے ہم اس پر شکر ادا نہیں کرتے, جو نہیں ہے اس کو لینے کے لیے نہ ہم حلال حرام کی تمیز کرتے ہیں, نہ اس بات کو دیکھتے ہیں کہ نہیں معلوم وہ میرے لیے بہتر بھی ہے کہ نہیں ہے. اور صورتحال یہاں تک پہنچی ہوئی ہے کہ مقابلہ بازی اس حد تک بڑی ہوئی ہے کہ وہ مجھ سے آگے کیوں جا رہا ہے, وہ اس حد تک بڑا ہوا ہے معاملہ کے لیے. پہلے تو یہ تھا کہ گھر تک بھائی چوری ہے یا گھر تک کا کوئی معاملہ ہے, میں کوئی دکان اٹھ گیا گھر اٹھ گیا, اب تو ہاتھ میں پکڑی یہ چیز بھی محفوظ نہیں ہے. اور اس ناشکری کا یہ عذاب ہے کہ ہماری رزق روزی سے برکت ختم ہوتی جا رہی ہے, ٹھیک ہے. اور وہ انسانیت کے نام پہ جو ہم نے تقاضے پورے کرنے تھے وہ تک نہیں ہو رہے, اور ادھر ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ناشکری میں اعلیٰ درجے پر ہیں. یعنی جو اللہ نے دیا کم سے کم اللہ یہ سوچ لیں کہ شاید وہ بھی میری اوقات سے بڑھ کر جو اللہ نے مجھے دیا ہے,
बजाय इसके कि उस पे कनात इख्तियार की जाए, उस पे शुक्र अदा किया जाए, तो चोरियां बढ़ रही हैं, डाके बढ़ रहे हैं, अफरा तफरी है, हाथ में पकड़ी हुई चीज तक महफूज नहीं है। और फिर इस माहौल में हम चाहते हैं कि भी हमारे ऊपर मनो सलवा नाजिल हो, ऐसे हालात में हम चाहते हैं कि हम उठें और पैसों का ट्रक हमारे दरवाजे पे खड़ा हो, तो ऐसा नहीं होता। बल्कि अल्लाह ताला ने इंसानी मखलूक को पैदा किया, भेजा, उसको कोई तौर तरीके बताए, सिखाए। अभी आपने ये पिछले दिनों में सुना होगा कि वो निश्तर अस्पताल की छत पे मुल्तान में 500 लाशें लावारिस जो हैं, ना उनको दफनाया गया ना कफनाया गया। यानी मैं तो अपने खुतबों में ये कहता हूँ कि हम जिन रोलों और झगड़ों में पड़े हुए हैं वो तो बड़ी दूर की बात है। हम पहले ये बुनियादी सबक सीखें कि इंसान होने के एतबार से हम काम करें, इंसान होने के एतबार से, मुसलमान होना, सुन्नी वहा मिशियत, ये तो बात की बात है ना। इंसान होने के नाते अगर देखे ना, तो यकीन करें कि दिल तरस जाता है कि इंसान होने के नाते हम जो है शायद इस काबिल भी नहीं रहे कि अपने आप को इंसान कर लें, बाकी तो बहुत बात की बात है। तो इसलिए बजरत जुनैद बगदादी फरमाते हैं ना, बंदा सोया हुआ हो ना, नींद में पड़ा हो, उसको हिलाए ना तो उसको जाग आ जाती है, उठ जाता है। आप फरमाते हैं अगर बंदा जमीन का मुर्दा हो जाए ना, वो फिर जगाने से भी नहीं उठता। ठीक है, अब देखिए ना कितनी बेहिसी का आलम है कि 500 लाशें उनको दफनाया तक नहीं गया, कफनाया तक नहीं गया। कभी बोरी में बंद लाशें मिल रही है, कभी मतलब सोई हुई फैमिली को मारा जा रहा है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। तो इसलिए इन सारे अजाबों की एक वजह नाशुक्री है। तो अपने अंदर शुक्र का वादा पैदा करें कि जो अल्लाह ने दिया है उसमें अपने आप को मैनेज करना सीखे, उसमें अपने आप को जो है जिंदगी में जो है अपने आप को ढालना सीखे। जब इंसान थोड़े भी शुक्र करता है, अल्लाह उस अल्लाह का वादा है कि वो शुक्र गुजार बन जाए, उसके ऐसे रास्ते बनाऊंगा कि जहां पर उसका मैं को गुमान भी नहीं होगा, अल्लाह का वादा है। बदकिस्मती है कि हमारा यकीन अल्लाह पे वो नहीं रहा जो होना चाहिए, वो यकीन कमजोर है, ईमान कमजोर है, इसलिए शायद हमने अल्लाह रसूल की बातों पे उस दर्जे का यकीन नहीं है जो होना चाहिए था। लेकिन वो एक सियाबी के बारे में आता है हवाला, मुझे याद नहीं, मैं कल अर्ज कर दूंगा। वो सियाबी हाजत के लिए गए, तो जहाँ पे उन्होंने हाजत की ना, वहां पे किसी जानवर का सुराख था। ठीक है, वो छिपकली थी, गो थी, जो कोई जमीनी मखलूक थी, वो सियाबी जब तक वहां पे हाजत करते रहे ना, वो उस सुराख में जो भी अल्लाह की मखलूक थी ना, वो बार बार नीचे से निकल के आती और उस सियाबी के आगे ना दिरहम फेंक के जाती, दिरहम चांदी के सिक्के जो है उसके आगे फेंक के जाते। वो सियाबी जो है सिक्के उठा के हजूर की बारगाह में हाजिर हुआ, अर्ज करता या रसूलल्लाह मेरे साथ ये मामला हुआ है। आका करीम ने फरमाया जो तूने कर्ज देना था अल्लाह ने तेरे कर्ज का बंदोबस्त करवा दिया। ठीक है, यानी एक वो चीज है कि भाई वो बिल्ले जो है बिल्लों से जो है उनके लिए दिरहम आते हैं, दिनार आते हैं। और इधर हम है कि सब कुछ होने के बावजूद भी ये है कि जैसे कुछ नहीं है, तो उसकी एक वजह नाशुक्री है। शुक्र गुजारी एक ऐसा अमल है, हदीस मुबारक में आता है मुकाशफतुल कुलूब में इमाम गजाली रहमतुल्लाह ने इस हदीस को बड़ी डिटेल से जिक्र किया। आप फरमाते हैं कयामत के दिन कुछ लोग होंगे वो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे, फरिश्ते उनको रोकेंगे, मिजान पे रोकेंगे, पुलिस सिरात पे रोकेंगे। वो अल्लाह के बंदे कहेंगे कि भाई अल्लाह ताला ने हमारे लिए हुक्म किया है कि हमने बगैर पुलिस सिरात के, बगैर मिजान के हमने जन्नत में जाना है। वो फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे बारी ताला, ये अभी पुल सिराब से नहीं गुजरे, इनका मीजान नहीं हुआ, इनका अमालनामा नहीं तुला, इनका हिसाब किताब नहीं हुआ, यार बारी ताला इनके लिए डायरेक्ट जन्नत। अल्लाह ने फरमाया हाँ, ये मेरे वो बंदे हैं जो हर हाल में मेरा शुक्र अदा करते हैं, ये दुनिया में मेरे साथ हिसाब नहीं करते थे, आज मैंने भी इनके साथ हिसाब नहीं किया, ये दुनिया में मेरे साथ बगैर हिसाब के रहते थे, आज मैंने इनको बगैर हिसाब के अदा कर दिया। तो ये शुक्र अदा करना इतनी बड़ी नेमत। अल्लाह ने फरमाया कि ऐ बनी इसराइल मेरी नेमतों का शुक्र करो, अन्नी फद्दलतुकुम अला आलमीन, और मैंने तुम्हें सब जहानों पे फजीलत अता फरमाई। ये बनी इसराइल को फजीलत
उस वक्त के दौर की है जब वो मौजूद थे, वरना कयामत तक जो सारी उम्मतों पर सारी कौमों पर फजीलत है वो आमद बिलाल मोहम्मद मुस्तफा की उम्मत को आपकी उम्मत को हासिल। और फरमाया दूसरी आयत में वत्तकु यौमन ला तज्जी नफ्सुन ला नफ्सिन शैया, बड़ी काबिले बात। फरमाया डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान दूसरी जान का बदला नहीं बन सके, उस दिन से डरो। फरमाया वला युक्बलु मिना अदलुन, और ना किसी को मुआवजे के तौर पर जो है वो दिया जा सकेगा। वला तनफउ शफातुन, और ना उस दिन कोई शफात और सफारिश जो है फायदा देगी। वला हुम युनसरून, और ना उस दिन मदद की जाए। यहां पर दो बातें बड़ी काबिले गौर, एक तो ये कयामत का दिन यकीनन बड़ा होलनाक दिन है, इतना होलनाक दिन है कि बाप को बेटे का इल्म नहीं होगा, बेटे को बाप का नहीं होगा, माँ को बेटी का, बेटी को माँ का, हर बंदा अपनी अपनी में पड़ा होगा। और उसका खौफ रखना, उसका डर रखना, ये हमारे दीन का हुक्म भी है और ईमान का तकाजा भी है। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया कि अल ईमान बैन अल खौफ वल रजा, कि ईमान जो है वो उम्मीद और खौफ के दरमियाने दर्जे का नाम है। ना बंदा इतना बेखौफ हो जाए कि जो मर्जी करता रहे, और ना इतना पुर उम्मीद हो जाए कि वो कहे कि वह ठीक है जाने जा आने, ठीक है। ये दोनों कंसेप्ट गलत। हजरत अबू बकर सिद्दीक कौन नहीं जानता आपके मुकाम को। आप फरमाते हैं अगर कयामत के दिन अल्लाह ये ऐलान करे ना सिर्फ एक जन्नती है और बाकी सब दोस्ती हैं, हजरत बकर सदीक फरमाते हैं मुझे उम्मीद है वो जो एक जन्नती होगा वो मैं होगा। और आप फरमाते हैं अगर अल्लाह ऐलान करे कि बाकी सब जन्नती हैं और एक दोस्ती है, तो अबू बकर सदीक फरमाते हैं मुझे डर है कि वो दोस्ती मैं हूँ। कौन कह रहे हैं बकर सदीक फरमाते हैं। और हमारा क्या, हमने तो जन्नत के निकट जेब में डाले हुए। इसलिए अल्लाह ने फरमाया उस दिन से डरो जिस दिन कोई जान दूसरी जान का बदला नहीं बने। हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अशरफ व बशरा में से एक दिन कुरान पाक पढ़ रहे थे, तो पढ़ते पढ़ते ये आयत पढ़ी कि इन जहन्नम लमौइदुहुम अजमईन, कि जहन्नम को सबके सामने पेश किया जाएगा। ये हदीस में भी है कि जहन्नम जो है ये अर्ज करेगी कयामत के दिन बारी ताला मैं अपना आप इनको दिखाना चाहती हूँ, अल्लाह इजाजत देगा कि ठीक है तुम इनको अपना आप दिखा दो। इस हाल में आएगी कि 70,000 लगामें होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते ने पकड़ा होगा, इतनी शिद्दत वाली। हजरत सुलेमान फारसी पढ़ रहे थे ना, तो जहन्नम के बारे में ऐसा खौफ दिल पे बैठा कि तीन दिन मस्जिद नबवी में नहीं आए। हजूर ने पूछा मेरा सलमान नहीं आ रहा, तलाश किया गया तो पता चला एक गार में अल्लाह से सिर्फ ये दुआ है कि या अल्लाह मुझे जहन्नम के देखने से और उसके आने से और उसकी सख्ती से मुझे महफूज करो। गार में सिर्फ ये दुआ कर, आपको हजूर की बारगाह में पेश किया गया। आका ने पूछा सलमान आ नहीं रहे तीन दिन से, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह जब से ये आयत पड़ी है कि जहन्नम को सबके सामने पेश किया जाएगा और उसकी हैत कैफियत ये होगी मैं तो डर के बारे नहीं आ रहा कि हमारा क्या बनेगा। ये सियाबी रसूल की बात। हजूर ने फरमाया सलमान तू मेरा वो गुलाम है कि जिसके लिए अल्लाह की जन्नत में इंतजार करती रहती है, ठीक। फरमाया तू उनमें से नहीं है, तुझे खौफ करने की जरूरत नहीं है। तो बताने का मकसद यह है कि सहाबे किराम जब अपने अंदर ये खौफ रखते थे आखिरत का, कब्र का, जहन्नम का, और एक हम हैं कि और ये वो हस्तियां कि उनके फर्ज पूरे हैं, वाजिब पूरे हैं, हलाल हराम की उनको जो है वो बड़ी सख्ती है, हमारे तो फर्ज भी पूरे नहीं है, सुनते हैं और मुस्ताहब तो बात की बात, हमारे फर्ज पूरे नहीं है और हमने बस इसको अपना एक बनाया होगा, बस खत्म पढ़ा लिया जन्नत पक्की, देख पका ली जन्नत पक्की, ग्यारहवीं बना ली पक्की जन्नत, तो ऐसा नहीं है मेरे मामला। फरमाए उस दिन से डरो जिस दिन कोई जान दूसरी जान का बदला नहीं बनेगी और ना उस दिन किसी को मुआवजे के तौर पर पेश किया जाएगा। ऐसा भी नहीं होगा कि कोई कहेंगे मेरी जगह पे एक बंदा जो है सजा कबूल कर लेगा, नहीं। और फरमाया उस दिन शफात नहीं होगी,
शफात के बारे में मैंने आपको पहले एक आयत के तहत बड़ी डिटेल से बताया कि शफात के बारे में हमारे माशरे में तीन कंसेप्ट है। एक कंसेप्ट ये है कि शफात नाम की चीज है ही नहीं, सिरे से शफात को तस्लीम ही नहीं किया जाता कि कोई शफात नहीं हो, ये भी गलत है। एक कंसेप्ट ये है कि सब कुछ शफात पे होगा, बस इतने भावे जो मर्जी करते रहो, असि आखिरी नबी दी उम्मत ही है, सानू साडे नबी ने बचा लिया, ठीक है, मेरी जना फलां जगह पे निस्बत है, बस वो खुदा जाने और मेरा पीर जाने, या वो गड्डिया ते जाने या आगे, ठीक है, ये भी कंसेप्ट गलत। ये भी गलत है कि शफात नहीं होगी, ये भी गलत है, और ये भी गलत है कि सब कुछ शफात पे होगा, ये भी गलत है। जो सही कुरान और हदीस के मुताबिक कंसेप्ट है वो ये है कि शफात बरहक है, अल्लाह के नबी भी करेंगे, अल्लाह के वली भी करेंगे, उलमा भी करेंगे, वफाज करेंगे, नेक साले लोग करेंगे। उसकी दो शर्तें, एक शर्त ये है कि अल्लाह इजाजत देगा तो करेंगे, अल्लाह इजाजत देगा तो करेंगे, अल्लाह जिसके लिए इजाजत देगा उसके लिए करेंगे, जिसके लिए इजाजत देगा उसके लिए करेंगे। अब ये वो चीजें हैं जो छुपा के रखी गई हैं कि इन चीजों के बारे में आगाह भी किया गया, और इसलिए हमारे यहाँ बेनमाजियों की तादाद ज्यादा है और सबने अपना अपना एक सिस्टम बनाया हुआ है कि मेरे वास्ते बाकी अपना अपना एक नजरिया, वो फलाने ने जी पानी पिला लिया, वो बख्शी गई, असी नहीं बख्शे जाओगे, उन्हें ये काम किया वो बख्शा दिया, असी तो पीछे रह जाओ, भाई ये वो भी अपनी जगह पे बजा, लेकिन ये हर एक के लिए दलील और कहता कानून नहीं है। अल्लाह फजल फरमाए, अल्लाह ऐसा फजल फरमाए कि हुजूर को इज्जत दे तो सबके लिए बख्शिश का ऐलान हो जाए। देखना तो ये है ना कि वो जिस तरह आयतुल कुर्सी को सबको आती है, उसमें अल्लाह क्या इरशाद फरमाया, फरमा मैं यशफा इंदहू इल्ला बिइज्निही, कौन उसकी बारगाह में सिफारिश करेगा मगर उसकी इजाजत के साथ, उसकी इजाजत के साथ। तो अल्लाह की इजाजत और फिर जिसके भी अल्लाह चाहे, अल्लाह कईयों के बारे में रोक देगा, हुजूर खुद फरमाते हैं मैं हौसे कौसर पे खड़ा होगा, एक काफला आएगा कौसर का जाम लेने, अल्लाह मुझे मना फरमा दे, एवरीथिंग को नहीं दे, वो वापस जा रहा होगा, मेरा फिर दिल करेगा मैं अपने उम्मतियों को बुलाऊं, अल्लाह फिर मना कर देगा, मैं पूछूंगा बारी ताला इन्होंने क्या किया था, अल्लाह फरमाएगा ये वो लोग हैं जो आपके दीन को हर वक्त पीट करके रखते थे, ये दीन को पीट करने वाले हैं, तो आज ये हौसे कौसर क्या करने हैं। इसलिए फरमाया उस दिन से डरो जिस दिन जो है, और ये किन के लिए कि जो मतलब ईमान के बगैर अल्लाह उसके रसूल के दीन से मुखालफत और नाफरमानी की जिंदगी गुजार कर जाने वाले होंगे, उनके लिए ये मामला है। और इसी तरह फरमाया इज़ तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमात फातमहुन काल इज्जालुका लिन्नास इमामा, कि जब हमने हजरत इब्राहीम अलैहि सलाम को चंद कलिमात में आजमाया, कलिमात के दो माने मुफस्सरीन ने किए हैं, एक माना यह है कि कलिमात से मुराद अल्लाह के कुछ अहकाम है, और दूसरा मानना है कि कलिमात से मुराद वो इम्तिहान है जो अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लिए, बेटे की कुर्बानी मांगी, नमरूद की आग में इम्तिहान हुआ, ठीक है, उनको जो है अपना औलाद के मामले में, खाना काबा की तामीर के मामले में, फरमाया कि जब हमने उनको आजमाया और वो उनमें कामयाब हुए अल्लाह ने फरमाया कि इम्तिहान से कामयाबी का अजर ये है, इन्नी जाहिलुका लिन्नास इमामा, कि मैं आपको कयामत तक के लोगों का इमाम बना सकता हूँ। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है वो इमामुल अंबिया, कि आपकी जो मिल्लत इब्राहिमी है वो जो है अपना चलते चलते सरकार सल्लल्लाहु की जर तक पहुंची, और फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मुबारक वो आपकी औलाद से हुआ, और अल्लाह ताला ने आका करीम की जात पे नबूवत का खात्मा फरमाया, और फिर कयामत तक जो है अब दीन इस्लाम ही होगा, आका की शरीयत होगी, हुजूर की ही नबूवत और हुजूर की ही रिसालत होगी। तो उस मिल्लत इब्राहिमी की वजह से अल्लाह ताला ने जो है आपको इमाम का लकब दिया कि आप पूरी दुनिया के जो है
वो इमाम है और ये इमामत का सिलसिला आपको अल्लाह ने बतौर खास अता फरमाया। फिर इमामत की किस्में हैं, कौन सी इमामत का क्या दर्जा है, ये इंशाल्लाह कल डिस्कस करेंगे। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला आज के इस दर्स में होने वाले मौजूद नसीहत को याद रखने, अमल करने और अल्लाह ताला ईमान पे जिंदगी गुजारने और ईमान की हालत में जाने की सआदत अता फरमाए। वाखिर दुआ अल्लाह।